अस्सलाम वालेकुम जी। तो आज हम आलू और सूजी के स्नैक्स बनाएंगे जो बहुत ही मज़े के बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले 3 आलू लेंगे, इनको कद्दूकश कर लेंगे और पानी में रख देंगे ताकि इनका स्टार्च रिमूव हो जाए। दूसरी साइड पर ऑयल के 3 चम्मच डालेंगे और कुछ मसाले डाल देंगे, इनको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो 4 कप पानी के डाल देंगे। जब एक बॉयल आ जाए तो कद्दूकश हुए आलू डाल देंगे, गाजर डाल देंगे, प्याज बारीक काट के डाल देंगे, बंद गोभी डालेंगे 1 कप, सब्ज़ मिर्च अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसमें 1 कप सूजी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से इसका पानी खुश कर लेंगे, सब्ज़ धनिया डालेंगे। फिर एक ट्रे में बटर पेपर रखेंगे और सारा बैटर निकाल देंगे और इस तरह से साइडों को एक जैसा कर लेंगे। फ्रिज में रख देंगे 1 घंटे के लिए। तो इस तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे माशाल्लाह से। तो फ्राई पैन में हम हल्का सा घी गरम करेंगे, तो इसको फोक की मदद से पलट कर हम इसका कलर गोल्डन कर लेंगे। तो माशाल्लाह से हमारे स्नैक्स बिल्कुल रेडी हैं। अल्लाह हाफिज़।